तो हेलो गाइस, माय नेम इज़ शिव सिंह। सो गाइस, रात के बज रहे हैं 3 बजने वाले हैं और अभी वीडियो डालने का टाइम था मेरा। सारा वीडियो इसमें रिकॉर्डेड है, हर एक काफ़ी अच्छा वीडियो आज रिकॉर्ड किए थे मैंने। काफ़ी अच्छा वीडियो आया था। आज का रिकॉर्डिंग जो था मेरा मोटो ब्लॉगिंग था, काफ़ी अच्छा था। और एडिट करने का जब टाइम आया तो ये देखिए, कुछ भी काम नहीं कर रहा, कुछ भी नहीं। ये सुन लीजिए, मतलब स्टार्ट हो ही नहीं रहा। ये क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अभी एडिट करने बैठा था, 4 बजे वीडियो अपलोड करना था मुझे, और अचानक से ये प्रॉब्लम आ गया। मतलब प्रॉब्लम से निकलो और उसके बाद फिर प्रॉब्लम में आ जाओ। कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ या क्या नहीं करूँ यार। मतलब अगर कुछ ऐसा प्रॉब्लम होता है, छोटा मोटा प्रॉब्लम होता है, ये बन जाता है तो सही है। लेकिन अगर बड़ा प्रॉब्लम होता है, पता नहीं, मतलब स्टार्ट ही नहीं हो रहा है। चार्ज लगाने से चार्ज हो रहा है, रेड लाइट आ रहा है, लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो अभी तो मुझे नहीं लगता है कि अब इसमें जो रिकॉर्डिंग है वो वीडियो मैं आप लोग को दिखा सकूँगा या कुछ भी। जब तक ये बनता नहीं तब तक। इसमें काफ़ी अच्छा आज का ब्लॉग था मेरा, सारा पानी में चला गया। इसके लिए सॉरी। इसको कल ठीक करवाते हैं, उसके बाद वीडियो जो भी रिकॉर्डिंग है इसमें तो मैं फिर डालूँगा। आज के लिए सुबह के 3 बज रहे हैं। गुड नाइट एंड बाय बाय, लव यू।